हेलो दोस्तों, आजकल लोग सोचते हैं कि जो नई बाइकें और गाड़ियाँ आ रही हैं वो बड़ी ही कमज़ोर हो चुकी हैं। हल्की सी कहीं टक्कर लगी नहीं और ये बंद हो जाती हैं और ये दोबारा स्टार्ट होके ही नहीं देती। इतना गुस्सा आता है। पुरानी बाइकों को देखो, जितना मर्जी गिरा लो फिर से स्टार्ट होके चलने लग जाती हैं एकदम। वो हैं लेजेंडरी, लेकिन मेरी बात सुनो, गाड़ी बाइक कमज़ोर नहीं है। एक्चुअली उनके अंदर जो फ्यूज़ होता है, जब भी एक्सीडेंट होता है तो वो फ्यूज़ टर्मिनल टूट जाता है। वो इसलिए टूट जाता है ताकि आप उसके जितने भी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स हैं उनमें पावर सप्लाई ना जाए और आग लगने के चांस कम हो, क्योंकि आजकल नई बाइक और गाड़ियों में बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक्स आ गए हैं। इस वजह से उसको दिया जाता है। तो इस बात को समझो और दोबारा से ऐसी बेवकूफ़ी ना करो।